एक्शन मोड रे एसटीएफ एवं ड्रग कंट्रोलर ट्विन सिटी रे बड़ धरणर करछंती चढ़ाऊ। तेबे चढ़ाऊ रे कोटिए टंकार कफ सिरप को जबत करछंती। सूचना रही बेआईन कफ सिरप को नहीं एक्शन मोड रे एसटीएफ एवं ड्रग कंट्रोलर कटक रे रेड करबा परे भुवनेश्वर रे विलंबित राति रे रेड करी विपुल परिमाण कफ सिरप जबत करछंती। शुक्रवार विलंबित राति रे भुवनेश्वर मंचेश्वर अंचल एक कोरियर कंपनी गोदामरू बेआईन कफ सिरप जबत करिछि एसटीएफ एवं ड्रग कंट्रोलर। एही बेआईन कफ सिरप गुड़िक बिहार रो पाटना झारखंड रु आसुथिबार सूचना मिलिछि। तेबे एहार मूल्य कोटिए टंकार ऊर्ध्व हेबो बोली जणा पड़िछि। तेबे अभियोग रे जण को गिरफ्त करा जायथिबा बेले तेबे एथिरे आउ केउ माने संपृक्त अछंती ताको नै एबे खोलताड चलिछि। तेबे सूचना रही कटक भुवनेश्वर यह राज्यर विभिन्न स्थान को बिक्री करने को पठा जाए। कोरियर साहाय्य कटक और भुवनेश्वर पे आसुथिला कोटी कोटी टंकार कफ सिरप। तेबे घटना रे कफ सिरप माफिया कहउथिबा अंशुमान अभिजित साहू को गिरफ्त करिछि स्वतंत्र टीम। टांगीर एक गाँ भितर उठाई आनी पचरा उचरा करुछि स्वतंत्र टीम। तेबे दीर्घ दिन धरी कोरियर संस्था रे एभली बेआईन कारबार चलिथिला। एसटीएफ जिला प्रशासन और ड्रग कंट्रोलर मिलित उद्यम रे चढ़ाऊ करथिया बेले एभली धरा पड़िछंती। पूर्वरु विभिन्न समय रे बलांगीर जिले में बेआईन कफ सिरप कारबार चालुथिबार नजर आसीछि। एबे एहा उपकूल ओडिशा को माडिछि। भुवनेश्वर हरेकृष्ण गिरी रिपोर्ट प्रतिदिन टीवी। बेक पिठी अंटा आंठू आदि समस्त दरजर एकमात्र तैल श्री संजीवनी पेन रिलीफ ऑयल। श्री संजीवनी लगैले जमा बिंदीवनी। श्री संजीवनी पेन रिलीफ ऑयल हर दर्द को समझे, रखे सबका ख्याल।